हाल ही में एक नया प्रोडक्ट आया था ओप्पो R11s प्लस। उसमें फ़ीचर्स ये है कि उसमें 6 GB रैम, 64 GB इंटरनल, 16 मेगापिक्सल बैक कैमरा और फ्रंट कैमरा है उसमें 20 मेगापिक्सल, जो कि है सेल्फी एक्सपर्ट। 16 इंच उसका डिस्प्ले है और उसमें बहुत सारी एक्सेसरीज आती है और फिंगरप्रिंट भी है उसमें। बैटरी लाइफ 4000 mAh और मेमोरी एक्सटेंड अप टू 128 GB है उसमें। और उसी के साथ इसमें ढेर सारे कलर्स में आता है, जो कि है ये सबसे अच्छा कलर है रेड कलर का। उसमें वॉइस वर्जन भी है। सब्सक्राइब करना मत भूलिए और लाइक और शेयर।